मोहम्मद अजान, मोहम्मद अजान, क्या हो रहा है? मशीन भी बैठ रहे हैं, मस्ती करोगे अब तुम मशीन में बैठोगे ना। इधर और कोई भी नहीं बैठेगा। नूर नहीं बैठती। ओ कहाँ बैठ गया मेरा बेटा? ओहो मस्ती कर रहा था नूर। भाई को मैंने मशीन के अंदर बिठा दी, देखो वॉशिंग मशीन के अंदर बैठा हुआ है और नूर जो है पास खड़ी है। मोहम्मद अजान, हेलो मोहम्मद अजान, क्या हुआ? हेलो इधर देखें। बुच ओहो मुंह से रो रहे हो, आंखों से एक आंसू भी नहीं निकल रहा है।